तो गाइस मम्मी आई हैं मथुरा से घूम के। यहाँ इनका चल रहा है भरत मिलाप। ये देख लो जी कितने लाड़ प्यार हो रहा है, गोदी में सो रही है। अभी सुला दूंगी मेरी मम्मी गोद में से खड़ी हो ले। कभी अभी बताऊँ मेरी मम्मी है सो जा। हम अभी सुआया ना तुम तो नहीं रोई भी ना सोई इतनी बड़ी। अब सुआओ ना। अब वहाँ से हाथ देख किस तरह लटका के सो रही है। पैर ज़्यादा बड़ी हीरोइन ना बने खड़ी हो ले। पूरी आंख बंद कर रखी। मंकू मेरी मम्मी है, मेरी मम्मी है खड़ी हो। ओ नींद आ रही से तो पूरी तेज ज़्यादा होशियार बन रही है तो